कुछ 10 ऐसा रिंगटोन शायद ही आपने कभी सुना होगा। ये सिर्फ 90s वाले को ही पता होगा। मैं तो 90s का नहीं हूँ, लेकिन तुम जरूर होगे। लास्ट वाला तो मेरा भी फेवरेट है। तुम कमेंट करके बताना तुम्हारा कौन सा था। तो चलते हैं पहली रिंगटोन की तरफ। Hello, Moto.